दोस्तों, क्या आप दो जानवरों की आवाज को पहचान सकते हैं? क्योंकि 90% लोग तो जानवरों की आवाज को पहचान ही नहीं पाते हैं। चलिए टेस्ट करते हैं। टेस्ट नंबर 1, इन दो जानवरों को ध्यान से देख लो और इस आवाज को भी ध्यान से सुनो। अब बताओ किस जानवर की आवाज थी? ये आवाज थी गधे की, जिनका आंसर सही है। सिर्फ वही लाइक करेंगे। चलिए टेस्ट नंबर 2, अब इन दो जानवरों को भी ध्यान से देख लो और इन आवाज को भी ध्यान से सुनो। अब बताओ कि किस जानवर की आवाज है? अगर आपने पता कर लिया तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर कमेंट में अपना आंसर वोट करें।